जहरीला सिरप पीने से कई बच्चों की मौत हो गई। अब कंपनी का डायरेक्टर गिरफ्तार हो गया है, जो कि काफी लंबे समय से फरार चल रहा था। मध्य प्रदेश में बच्चों की मौत का कारण बने कोल्ड्रिफ कफ सिरप बनाने वाली कंपनी श्रीसन फार्मा के डायरेक्टर गोविंद रंगनाथन की गिरफ्तारी हो गई है। इस मामले में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा बनाई गई एसआईटी की टीम ने बुधवार रात को चेन्नई में दबिश देकर रंगनाथन को पकड़ लिया है। अपनी पत्नी के साथ वो काफी लंबे समय से फरार चल रहा था, लेकिन फिलहाल पुलिस की गिरफ्त में है।